कौन है इतनी सुबह? पूरी नींद खराब कर दी मेरी। क्या है? क्यों सुबह सुबह से नींद खराब कर रही हो? छोटी माँ, आज मेरा बर्थडे है। आज मेरी माँ मुझे प्रिंसेस की तरह सजा के स्कूल भेजती थी। आप भी मुझे सजाओ ना। मैं तेरी सगी माँ थोड़ी ना जो तुझे प्रिंसेस की तरह सजाऊंगी। जा यहाँ से। काला टीका लगा ली हूँ पहले। मम्मा मुझे लगाती थी ना। मम्मा। हाँ बेटा, आपने कैसे सोच लिया कि आप अपने